ਜਿਸ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਕਾਲ ਚਰਨ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਸਾਈਕਲਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਸਿੱਖਲੀਗੜ ਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦਸੰਬਰ 'ਚ 13 ਸਾਈਕਲਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਿੱਖਲੀਗੜ ਭਰਾ ਕੋਲ ਆਏ ਹਾਂ, ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਔਰ ਜੋ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਰਾਜਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਚੌਂਕ ਮੈਂ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਬੜਾ ਇੱਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਚੌਂਕ ਵਿਖੇ ਜੋ ਹੈ ਆਪਣੀ ਦੁਕਾਨ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੀਰ ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਇੱਥੇ ਚੌਂਕ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਜੋ ਠੀ ਆ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਕਾਊਂਟਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਚਾਬੀਆਂ ਰਗੜਨ ਦਾ ਕੰਮ ਇੱਥੇ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਜੀ? ਠੀਕ ਹੋ? ਠੀਕ ਹੈ ਵਧੀਆ। ਜਾਣ ਲਿਆ ਸਾਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ। ਕੌਣ ਆ ਸੀ? ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਵਾਲੇ ਆਪ ਸੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਇਤਨੀ ਮਦਦ ਕਰੀਏ, ਇਤਨੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ। अचानक हम तो आपके पास आ गए, हैरान तो नहीं हो रहे? नहीं नहीं, ऐसा कोई हैरान नहीं। आप आए हो, हैरान तो हो कि कहां से अचानक से? नहीं नहीं, हमको तो बहुत खुशी हुई है कि आप आए, अब दोबारा दर्शन दिए, इतनी हेल्प की हमारी, साइकिलें दी औरतों को, लेडीजों को मशीनें दी हैं, और आगे भी मतलब आप हेल्प करते रहोगे, ये हमको भरोसा है, इतनी उम्मीद है आपसे। चरण सिंह जी, आप यहीं पर काम करते हैं? हाँ जी, यहीं पे काम करता हूँ। कितने टाइम से? मेरे को यहाँ पर करीबन हो गया 8-10 साल जैसा हो गया। 8-10 साल हो गया। हाँ, तो साइकिल जिस पे जो आपको दी थी वो यही है? हाँ, साइकिल मेरे को। हाँ, एक बार मैं चाहूंगा देख लीजिए शंकर जी, बिल्कुल चमचमांदी हुई क्योंकि नवी है, 8-10 महीने ही हुए हैं, और वधिया तरीके नाल मेंटेन करके शरीर ने बड़ी संभाल दे नाल रखी हुई है, गद्दी वगैरह हर चीज साफ सुथरी, और हरक्यूलस भी जी है ब्रांडेड साइकिल आप संगत ने ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਅਕਾਲ ਚਰਨ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਇਹਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਕੇ ਵੀਰ ਨੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਇਸੇ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਉਂਦਾ। ਤਕਰੀਬਨ ਜੋ ਹੈ ਬਾਤ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਆਪਕੇ ਘਰ ਸੇ ਇਹ ਜੋ ਚੌਕ ਹੈ? ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 3-4 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਜੈਸਾ ਪੜ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, 3-4 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਇਧਰ ਪੈਦਲ ਆਉਣਾ ਪੜਦਾ ਤਾ? ਪਹਿਲੇ ਰਿਕਸ਼ੇ ਮੈਂ ਆਤਾ ਥਾ ਮੈਂ। ਰਿਕਸ਼ਾ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਗਤੇ? ਮੇਰੇ 40-50 ਰੁਪਿਆ ਰੋਜ਼ ਕਾ ਖਰਚਾ ਹੋਤਾ ਥਾ। ਇੱਕ ਤਰਫ ਕਾ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਤਰਫ? ਦੋਨੋਂ ਤਰਫ ਕਾ 40-50 ਰੁਪਿਆ ਹੋ ਜਾਤਾ ਥਾ ਰੋਜ਼ ਕਾ, 50 ਰੁਪਿਆ ਮਾਨ ਕੇ ਚਲੋ। ਅਭੀ ਰੋਜ਼ ਕੇ ਬਚਤੇ ਹੈ? ਅਬ ਮੇਰਾ ਰੋਜ਼ ਕਾ 50 ਰੁਪਿਆ ਬਚ ਰਹਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਰੋਜ਼ ਕਾ ਬਚ ਰਹਾ ਹੈ? ਰੋਜ਼ ਕਾ 50 ਰੁਪਿਆ ਮੇਰਾ ਬਚ ਰਹਾ ਹੈ। ਇਤਨੀ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਵਾਲੋ ਨੇ ਇਤਨਾ ਮਤਲਬ ਅੱਛਾ ਕੀਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਮੈਂ, ਔਰ ਸਿਕਲੀਗੜ ਸਮਾਜ ਕੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਯਹਾਂ ਪਰ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਰਹਤੇ ਹੈ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਆ ਹੈ। ਲੇਡੀਜ਼ ਕੇ ਲੀਏ ਮਸ਼ੀਨ ਦਿਆ ਹੈ, ਉਨਕੋ 100-200 ਰੁਪਏ ਕਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਦਿਆ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੀਆ ਹੈ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਵਾਲੋ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਲੀਏ। ਤੋ ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਸੰਗਤ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਹਮ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ अचानक ही आपके पास आए, आप बिल्कुल हैरान भी रह गए होंगे, पर हम आपको खुशी भी हुई है। नहीं नहीं, थोड़ी हैरान भी है और थोड़ी खुशी भी हुई है। इन बार हमारे पास कोई चोरी कर रहे थे है ना, आप बड़ी देर तो इन्होंने फॉलो कर रहे थे कि जो अपने घरों निकले तो थोड़ा जा आप कवर सिख समाज के सिख गुरुओं के अपने हमारे पास में बंदे आए तो उसमें हैरान नहीं, खुशी बहुत दिल से खुश होती है। यही अकाल चैनल दी जो आप कह दिए USP है कि ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਕਿ ਅਕਾਲ ਚੈਨਲ ਇਕੱਲਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਹੀ ਜੋ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜੋ ਦਸ਼ਮੰਦ ਦੀ ਮਾਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਸੋ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਯਕੀਨ ਬਣਾਉਣਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਹੀ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦੇ ਪਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਅੱਜ 9-10 ਮਹੀਨੇ ਇਤਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋ ਗਏ ਆਪ ਖਰਚੀ ਜਾਣੇ ਸੀਗੇ ਪਰ ਅੱਜ ਰੋਜ਼ ਦੇ 50 ਰੁਪਏ ਬਚਾ ਕੇ ਘਰ ਦਾ ਰਾਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਸੌਖਾ ਹੋਏਗਾ ਨਾ। ਇੱਕ ਚਾਬੀ ਬਣਾਉਣੇ ਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ? एक चाबी बनाने में आजकल हमको मतलब जैसा भी मतलब ताला हो, आम ताला होता है तो उसके 20-30 रुपया हमको मिलता है, और कोई गाड़ी वगैरह बाइक वगैरह हो तो उसका 50 भी मिल जाता है। तो यानी कि एक या दो चाबी बनाने के पैसे जो आपके किराए में जाते थे अब वो आपकी जेब में जाते हैं। यानी कि दो चाबी के पैसे अब आपको जेब में बचने शुरू हो गए। ये अकाल चैनल वालों ने हमारे के लिए बहुत ही अच्छा किया है। ये तो अभी तो साइकिल को 1 साल भी नहीं हुआ है, लेकिन ये तो कम से कम हमारी 20 साल तक चलेगी, तो हमको 20 साल तक इसका फायदा हमको मिलेगा। 50 रुपए रोज के हिसाब से हम ये साइकिल 20 साल हमारे हम भी वापरें, हमारे बच्चे भी साइकिल को वापरेंगे।
काम में लेंगे इस साइकिल को। क्या बात है शंकर जी, जो 50 रुपए रोज का मतलब है महीने का 1500। हाँ जी 1500 महीने का। 10 दिन का हो गया अपना 50 रुपए के हिसाब से 500 और महीने का हो गया 1500 है ना। और 1500 के हिसाब से जी आप जी ला लीए जे साल का तो हो गया 1500 यानी कि 18000 रुपए साल का। हाँ जी हाँ जी, यानी 18000 रुपए के साल का जो आपका ये बचना शुरू हो गया। जी जी। और 20 साल तक आप कह रहे हैं बचेगा जरूर बचेगा हम। और 18 ये कह रहे हो कि 20 साल तक आपकी ये साइकिल चलेगी, 18000 रुपए अगर साल का आपका बचेगा तो 20 साल का मतलब है कि आप 360000 रुपए यानी तकरीबन आपको ये साइकिल से 3.5 लाख रुपए का फायदा होगा। हो जाएगा जी, हो जाएगा जरूर होगा। ये हमको उम्मीद है, इस साइकिल को मैं चला रहा हूँ, मेरा बच्चा भी इस साइकिल को चलाएगा। हुआ करेंगे कि आपका बच्चा मोटरसाइकिल चलाए। बस ये तो जैसा भी होगा ऊपर वाले की मर्जी होगा। ठीक है जी, देख सकते हो कि एक साइकिल दे नाल तुसी जेड़ा हैगा किस तरीके परिवार दे अगले 20 साल ते 3.5 लाख रुपए बना के देते, एक ऐसी इन्वेस्टमेंट तुसी साडे इस वीर चरण सिंह दी कर दित्ती हैगी आ कि अज जेड़ा इत्थे चौक ते शहीद भगत सिंह चौक ते तुसी चौक देख ही रहे हो इत्थे जो अपनी दुकान चला रहे आ। सो इहनू किन्ना इस तो जेड़ा बेनीफिट होएगा, ऐसी इन्वेस्टमेंट तुसी कर दित्ती आ। सो बहुत बहुत धन्यवाद करते चरण सिंह जी, आप अपने काम में व्यस्त हैं, आप जरूर व्यस्त रहे, काम करते रहे। और बड़ी खुशी की गल है वीर कंधा कि मेरे जेडे रोज 2 चाबी बनाने पैसे जेडे मेरी जेब च नहीं, मेरे किराए ते खर्च होंदे सीगे ना जान आन दे, वो अज उन 2 चाबियां दे पैसे मनू जेब च पंदे हैगे आ। उहदा मेरा कुछ राशन आंदा, घर दा दुध आंदा या कोई रसद आ जांदी आ। बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे चरण सिंह जी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।